गुड मॉर्निंग क्लास KG2 बच्चों, कल आपने अपनी इंग्लिश की बुक से साउंड ऑफ ए पढ़ा था ना। साउंड ऑफ ए। आज हम लोग फोनिक साउंड ऑफ ई पढ़ेंगे। ए की साउंड क्या होती है? ए। ए की साउंड ए और ई की साउंड ए। ई की साउंड क्या होगी? ए। तो चलिए हम लोग साउंड ऑफ ई के वर्ड्स पढ़ते हैं। ओके, तो अपनी बुक आप ओपन करिए और पेज नंबर ओपन करिए 6। पेज नंबर 6। लेट स्टार्ट। BED बेड। BED बेड। यहाँ पर देखिए इसका स्मॉल फॉर्म है BED बेड। RED रेड। RED रेड। WED वेड। WED वेड। WET वेट। WET वेट। देखिए ये कैपिटल फॉर्म है और ये स्मॉल फॉर्म। ई की साउंड बच्चों क्या है? ए। ई की साउंड ए। WET वेट। NET नेट। NET नेट। PET पेट। PET पेट। ये पालतू होते हैं ना, PET पेट, आप इनको घर पे रखते हो। PET पेट। H नेक्स्ट। HEN hen। HEN hen। YEN येन। YEN येन। बच्चों ये जापान की करेंसी है। कहाँ की है? अपने इंडिया की करेंसी तो आपको पता है ना, रूपी नोट तो रूपी है, और ये जापान की करेंसी है, इसका नाम है YEN येन। अब इधर देखिए नेक्स्ट। DEN डेन। DEN डेन। डेन में कौन रहता है? लॉयन। डेन में कौन रहता है? लॉयन। ये उसका घर है। DEN डेन। ओके बच्चों, तो आप इसे अच्छे से रीड करिए। कई बार रीड करेंगे तभी आपको आएगा। अब चलिए नेक्स्ट वर्ड्स पर आते हैं। ED एड। ED एड। BED बेड। ये 3 लेटर वर्ड्स है ना, 3 लेटर वर्ड्स। BED बेड। FED फेड। अब इसमें देखिए लास्ट में जो ED है, जो जितने भी वर्ड हैं सबके लास्ट में ED लगा हुआ है। BED बेड। FED फेड। LED लेड। RED रेड। WED वेड। SHED शेड। SHED शेड। अब नेक्स्ट पर आइए। EG एग। EG एग। BEG बैग। BEG बैग। CLEG क्लैग। CLEG क्लैग। DREG ड्रैग। DREG ड्रैग। KEG कैग। KEG कैग। LEG लैग। LEG लैग। PEG पैग। PEG पैग। ओके, अब नेक्स्ट पर आइए। ENN। ENN DEN डैन। DEN डैन। MEN मैन। MEN मैन। TEN टेन। TEN टेन। THEN then। THEN then। WHEN when। WHEN when। YEN yen। YEN yen। ओके, अब नेक्स्ट पर आते हैं। ET एट। ET एट। GET get।
GET get, JET jet, JET jet, LET let, LET let, MET met, MET met, NET net, NET net, WET wet, WET wet। ओके बच्चों, तो आप ये अच्छे से इसको रीड करिए मैनी टाइम्स। कई बार जब रीड करेंगे ना तो आपको ये रीडिंग करनी आ जाएगी। ओके, अब इसकी एक्सरसाइज एक देख लेते हैं हम लोग। इसकी एक्सरसाइज देखिए, यहाँ भी आपको बच्चों साउंड ऑफ ई के वर्ड्स है, तो आपको साउंड ऑफ ई से ही फिल करना है। ओके, तो आप पढ़िए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। एक्सरसाइज पेज नंबर 7 और SEEC द पिक्चर, पिक्चर को देखिए, सी द पिक्चर बिलो, नीचे पिक्चर को देखिए, एंड फिल इन द ब्लॉक्स, ये ब्लॉक्स है ना, फिल इन द ब्लॉक्स विद मिसिंग वॉवेल्स, तो जो मिसिंग वॉवेल्स है उससे फिल करना है। तो हम लोग इसे फिल करते हैं। बी, अब यहाँ पर फिल करेंगे वॉवेल कौन सा, ई, BEN ben, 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 HAD had, PET pet, बेन जो है ना, ये बेन, इसके पास एक पेट है, पेट, पेट जो पालते हैं ना हम लोग, घर पे रखते हैं, उसी को पेट बोलते हैं ना। कोई भी एनिमल, जैसे आप डॉग को रखते हैं, कोई कैट को रखता है, तो इसी तरह बेन ने किसको रखा है, ये हैन को रखा है। इसकी पेट कौन है, हैन। फुल स्टॉप। IT इट, WAS वॉज, HEN हैन, सब में आपको ई फिल कर देना है। ओके, फुल स्टॉप। THE द, HEN हैन, LAID लेड, LAID लेड, GOLD गोल्ड, GOLD गोल्ड, गोल्ड मीन्स सोना होता है। GOLDEN गोल्डन, गोल्डन, X, EGGS X, तो जो है वो गोल्डन एक्स देती है ना बच्चों। IT इट, SLEPT slept, SLEPT slept, it slept, on BED bed, ये किस पे सोती थी, बेड पर। देखिए यहाँ बेड पर सो रही है ना, ये बेड पर सोती थी। इट स्लेप्ट ऑन अ बेड। फुल स्टॉप। BEN बैन, BEN बैन, बैन कौन है, ये ना इस लड़के का नाम है बैन, BEN बैन। MET मैट, TWO2 MEN मैन, बैन किन से मिला, दो आदमियों से, 2 मैन से ना, 2 आदमियों से देखिए बैन मिला। ONE HAD हैड, KEY की, एक के पास की है, AND एंड, ANOTHER another, ANOTHER another, HAD had a PEN पेन, और दूसरे के पास एक पेन है। ओके, सब में आपको साउंड ऑफ ई फिल कर देना है। अब चलिए नेक्स्ट यहाँ नीचे की पिक्चर में भी देखते हैं। यहाँ पे देखिए बच्चों, हेल्प बॉक्स, साइड में यहाँ पे रेड कलर से हेल्प बॉक्स है, उसमें DEN डैन बना है, जिसमें कि लॉयन रहता है। BELL बेल है, BED बेड है, MEN मैन है। आपको इसी हेल्प बॉक्स की मदद से आपको यहाँ पर फिल करना है, तो आप यहाँ पर फिल कर दीजिए। BELL बेल, देखिए BELL बेल, यहाँ पर बेल रखी है ना। बेल इज ON THE द, TABLE टेबल, बेल इज ऑन द टेबल। अब नेक्स्ट है
LION lion, IS is IN in, THE the, किस में रहता है लॉयन? क्या फिल करेंगे? DEN डेन। ओके, अब नेक्स्ट देखिए इधर थर्ड नंबर पे, यहाँ पे देखिए डॉट डॉट बना है डैश, तो यहाँ पे 1 2 2 है, तो यहाँ पे लिख देंगे मैन, MEN मैन। जब यहाँ पर 2 है तो हमें मैन लिखना है, अगर सिंगल होता तो MAN मैन लिख देते बच्चों, बट यहाँ पे 2 है तो इसलिए यहाँ पे लिखेंगे MEN मैन। ARERWALKING वॉकिंग, ON ऑन, THE द, ROAD रोड, फुल स्टॉप। मैन आर वॉकिंग ऑन द रोड। ओके, फोर्थ पे देखिए CATS कैट्स, यहाँ पर 2 कैट्स है ना, 2 बिल्लियाँ हैं तो यहाँ पर कैट्स S लग गया है बच्चों। अगर एक होती तो CAT कैट, बट यहाँ पे 2 है तो यहाँ पर S लग गया, CATS कैट्स। ARERSITTING सिटिंग, ON ऑन, THE द, किस पर बैठी हुई है? किस पे बैठी हुई है ये? BED बेड, किस पर बैठी है? BED के, फुल स्टॉप। बच्चों आप ये कर लीजिएगा, और जो साउंड ऑफ ई से जो हम लोगों ने वर्ड्स पढ़े हैं उनको भी अच्छे से कई बार आप रीड करोगे। ओके बच्चों, ओके, हैव अ नाइस डे।